पिरान्हा मछली के भौंकने की आवाज क्यों आती है? अध्ययनों से पता चला है कि पिरान्हा की कुछ प्रजातियां दहाड़ सकती है। लाल पेट वाले पिरान्हा को विशेष रूप से ऐसी आवाजें सुनाई गई है। आवाज कुत्ते के भौंकने जैसी है। बेल्जियम में शोधकर्ताओं के एक समूह ने देखा कि पिरान्हा अपने शरीर के अंदर अपने स्विम ब्लैडर का उपयोग करके आवाज निकालते हैं। ये दुश्मन को डराने, शिकार को चौंका देने और निशाने पर झपटने से पहले 3 तरह की आवाजें निकालते हैं। यह शिकारी मछली अपने दांत पीसकर एक तरह की आवाज भी निकाल सकती है।